एक ज्वालामुखी से निकलकर एक बड़ा सा अंडा लुढ़कता हुआ गांव तक आ पहुंचता है। गांव वाले उसे देखकर दौड़ते हुए आते हैं, लेकिन इतना विशाल अंडा देखकर डर जाते हैं। घबराकर वे अंडे को गांव से बाहर जंगल की ओर ढकेल देते हैं। अंडा जंगल में एक गुफा के पास जा गिरता है। कुछ दिनों बाद अंडा टूटता है और उसमें से एक बेबी फिनिक्स पक्षी बाहर निकलता है। समय बीतता है और गांव में अचानक तेज सर्दी पड़ने लगती है। बर्फबारी से पूरा गांव ढक जाता है। लोग ठंड से परेशान हो जाते हैं। तभी फिनिक्स पक्षी गांव में आता है। वो सभी गांव वालों को अपने ऊपर बैठाकर गुफा में ले जाता है और अपनी गर्मी से सबको बचाता है। गांव वालों की जान तो बच जाती है, लेकिन फिनिक्स रो रहा है। किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं